अस्सलाम वालेकुम। आज स्कर्दू में हमारा सेकंड डे है। बोटलनेक होटल है और हमारी इधर स्टे है और हम अभी सरफरंगा की तरफ जा रहे हैं और किरण और सैरिश भी गाड़ी में बैठ रहे हैं। तो अभी हम सरफरंगा की तरफ जाएंगे और सेकंड डे की इवेंट्स में जो कुछ होगा एक्टिविटीज़ वो हम आपको दिखाएंगे। जी, तो हम लोग गाड़ी में बैठे हैं और फर्स्ट डे में तो कोई ख़ास इवेंट नहीं थे और जस्ट ओपनिंग सेरेमनी थी और बहुत अच्छा रहा कल का। तो होप सो आज का दिन भी हमारा बहुत अच्छा रहेगा। और अभी हम एक दफ़ा फिर सरफरंगा की तरफ रवा हैं और आप लोग हमारे साथ रहें। स्कर्दू होटल से निकलने के बाद शिगर गए थे। अच्छा, उसके बाद फिर हम लोगों ने प्लान किया कि हम लोग थोड़ा सा घूमते हैं। तो फिर हम लोग निकले खरमंग की तरफ मंथोका वाटरफॉल को देखने के लिए। तो अभी हम रास्ते में हैं। मंथोका वाटरफॉल की सैर आप लोगों को भी करवाएंगे और खुद भी करेंगे। और फर्स्ट टाइम हम लोग जा रहे हैं वाटरफॉल की तरफ। ब्रिज है जिससे गुजर के हमें वाटरफॉल की तरफ जाना होगा। तो आप देख सकते हैं इस वक्त हम लोग जा रहे हैं वाटरफॉल की तरफ। और
से आए हैं यहाँ पे विज़िट करने के लिए। और अभी हम यहाँ पे मंथोका वाटरफॉल पे हैं और ये बहुत प्यारी जगह है, एरिया सारा बहुत प्यारा है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है और ज़रा भी मुश्किल नहीं हुई हमें ट्रैवल करते हुए। और चाय बहुत मज़े की है यहाँ पे, खास हमने फ्राइज़ खाए हैं, एक अच्छा पॉइंट है, सबको यहाँ पे आना चाहिए। टूरिस्ट जो आए थे उनसे मैंने बात की, पूछा, तो यहाँ पे बहुत सारे टूरिस्ट आ रहे हैं और इन्जॉय कर रहे हैं। हम आगे बढ़ते हैं और हमारी जो टीम है वो यहाँ पर पिक्चर्स ले रही है वाटरफॉल के पास। थोड़ी सी यहाँ से नहीं दिखाती हैं। कहाँ से आए आप लोग? बेसिक डिस्टर्बेंस है तो अभी घूमने के लिए आए और इधर मंथोका साल में एक दो दफ़ा हम आते रहते हैं, इंजॉय करें। 2 दिन की ज़िंदगी है, घूमें फिरें मजे लें, बस यही। तो ये हम लोग वाटरफॉल के पास हैं और किरण और सेरिश भी वीडियोस बनाने में मसरूफ़ हैं। तो अभी हम सेरिश से भी पूछ रहे हैं कि इसको मंथोका वाटरफॉल खरमंग का जो इलाका है वो कैसा लगा। तो जी सेरिश से आप हमें बताएँ। अस्सलामुअलैकुम, थैंक यू सो मच। बहुत ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि जब इस तरह की जगहों में आप आते हो तो आप स्पिरिचुअली चार्ज हो जाते हो। आप उस शहर के माहौल से, उस चीखों पुकार से निकल के आपका माइंड फ्रेश हो जाता है। जो हमारा फील्ड भी ऐसा है कि हम बस काम, तो फिर इसमें फ्रेश तो होना पड़ता है, तो फ्रेश होने के लिए बहुत अच्छी जगह है। जी तो आप लोगों ने देखा यहाँ पे टूरिस्ट भी आते हैं और इंजॉय कर रहे हैं नेचुरल ब्यूटी को। एरिया बहुत ही खूबसूरत है। हम इधर आए हैं मंथोका आबशार पर और ये ज़िला खरमंग का सबसे खूबसूरत तरीन सयाहती पॉइंट भी है। और इसको हम सिर्फ सोशल मीडिया में ही देख रहे थे और आज खुद अपने आंखों से इसको हमने देखा। बहुत ही ज़्यादा बहुत ही खूबसूरत जगह है। Such a very beautiful landscape, right? And you know, rich of resources, right? And the people are very kind, very nice. Everywhere that we go, right? They are so friendly. Yeah, I think I feel like warm when I visit Pakistan. And I like, you know, the trekking and hiking. That's why I really like Pakistan. We have like K2 and I think like 7, you know, peaks here, right? It's like more than like 7,000 meters, right? Yeah. जी तो आप लोगों ने देखा मंथोका वाटरफॉल, बहुत ही खूबसूरत एरिया था। हमने भी इंजॉय किया, पिक्चर्स निकाली और वापस जाएंगे। बाय बाय।